الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور حاضرین جمعہ اللہ تبارک و تعالی اس پوری کائنات کا میرا اور آپ کا اور اس کائنات کی ہر ایک مخلوق کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے اور ان سب کا تنہا معبود برحق بھی ہے جس نے ہم اور آپ کو ایک عظیم مقصد کو پورا کرنے کے لیے دنیا میں پیدا فرمایا جس نے ہم اور آپ کو زندگی کے مقصد سے واقف کروایا اور اس مقصد کو پورا کرنے کا طریقہ نبی علیہ السلام کے ذریعے سکھلایا اور بتلایا ہے حاضرین جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد آپ حضرات کے سامنے سورہ مؤمنون کی ایک آیت میں نے پڑھ کر سنائی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہے کہ اولئک یسارعون فی الخیرات یہ وہ لوگ ہیں جو خیر کے کاموں میں جلدی کرنے والے ہوتے ہیں وہم لہا سابقون اور خیر کے معاملوں کی طرف سبقت کرنے والے ہوا کرتے ہیں حاضرین گرامی قدر سورہ مومنون میں اللہ تبارک و تعالی نے ایمان والوں کی وہ صفات بیان فرمائی ہیں جو ہر ایمان والے کو اپنی زندگی میں اپنانی چاہیے ایک بندہ اللہ تبارک و تعالی کا کامل مومن بندہ کب بنتا ہے کیسے بنتا ہے سورہ مومنون میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات
مقرر بیان کی مختلف صفات کا تذکرہ کرتے ہوئے کہ بندہ کو بندے کو اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ بننا ہے کامل مومن اگر بننا ہے تو کیا کرنا چاہیے اور یہی سکھلاتے بتلاتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت بھی اتاری جو میں نے آپ کے سامنے پڑھ کر ترجمہ کی کہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو خیر کے کاموں میں جلدی کرنے والے ہوتے ہیں خیر کے کاموں میں سبقت کرنے والے ہوتے ہیں یہ جو بات اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے آج میں چاہتا ہوں کہ ہم اور آپ اس آیت کو سمجھیں اور سمجھنے کے بعد اپنی زندگیوں کا محاسبہ کریں آپ اور میں یہ بات یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک طرف قرآن مجید کی اس آیت میں مومنوں کی یہ صفت بیان کی ہے کہ وہ خیر کے کاموں میں جلدی کرنے والے ہوتے ہیں یہی بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کے بارے میں کہی سورہ انبیاء میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے متعدد انبیاء کے واقعات کا تذکرہ کیا اور یہ بات خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے بیان کی کہ ان میں سے ہر نبی نے جب بھی دعا کی تو اللہ نے ان کی دعا قبول کر لی ہر نبی کے واقعے کے ساتھ اللہ نے یہ بیان کیا ہے کہ اس نبی نے جب کبھی اپنے کسی مسئلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارا اللہ سے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کر لی اور یہ بتانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی کہا ہے کہ ان کی یہ دعائیں جو قبول ہوتی تھیں یہ جو ان کی پکار پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جواب ملتا تھا اس کے پیچھے وجہ یا سبب یا بنیاد کیا تھی تو اللہ تعالیٰ نے ایک سبب بیان کیا کہا انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ان انبیاء کی یہ خاص بات تھی کہ خیر کے ہر کام میں یہ انبیاء سب سے پہلے رہا کرتے تھے خیر کے کاموں میں سبقت کیا کرتے تھے حاضرین گرامی قدر آج ہماری اور آپ کی زندگی کے لیے جو پیغام اس آیت سے ملتا ہے بنیادی طور پر تین باتیں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بیان کی سب سے پہلی بات خیر کے کام کا کوئی بھی موقع سامنے آئے تو آدمی کو لپکنا چاہیے آدمی کو آگے بڑھ کر اسے اپنا لینا چاہیے خیر کے کام کی طرف جلدی کرنی چاہیے آدمی کو خیر کا کام کرنے کی طرف تیزی سے آگے بڑھنا چاہیے یہ پہلی بات ہے جو اس آیت میں بیان دوسری بات جو اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے وہ بات یہ ہے کہ خیر کے کام میں آپس میں مقابلہ کرنا چاہیے ایک دوسرے پہ سبقت لے جانے کی کوشش کرنی چاہیے میں خیر کا صرف کام کروں گا ہی نہیں نیکی صرف کروں گا ہی نہیں بلکہ نیکی کی اس کام میں میں سب سے آگے رہوں گا سب پر سبقت لے جاؤں گا میں اپنے جیسے مومن بھائیوں سے مقابلہ کروں گا خاتون اگر ہے تو اپنی بہنوں سے مومن خاتون سے مسابقہ کرے گی مقابلہ کرے گی ہم ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں گے یہ دوسری بات ہے جو اس آیت میں بیان ہوئی اور تیسری بات جو اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کی جو بڑی اہم ہے سمجھنے کی وہ یہ ہے کہ یہ بات یاد رکھو مقابلہ کرنے کا جو میدان ہے دنیا میں بہت سارے مقابلے ہیں لیکن ایک مومن مقابلہ اگر کرتا ہے تو وہ خیر کے کاموں میں سبقت کے معاملے میں مقابلہ کرتا ہے وہ ایک دوسرے سے بہتر بنتا ہے یا بننے کی کوشش کرتا ہے تو خیر کے کاموں میں کرتا ہے حاضرین گرامی آج یہ تین باتیں ہمارے سامنے ہیں اور ان تین باتوں کی اہمیت اور ہماری زندگی میں ضرورت کیا ہے اس کا جائزہ مجھ کو اور آپ کو لینے کی ضرورت ہے سب سے پہلی صفت جو اس آیت سے سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ دیکھو یہ کام تو یہ کرنا چاہیے کہ خیر کا کوئی بھی کام آئے ہم اور آپ کو لپکنا چاہیے ہم اور آپ کو اس کی طرف آگے بڑھنا چاہیے خیر کا کام چھوٹنا نہیں چاہیے نیکی آپ نے سیکھی اس نیکی کو فوراً اپنی زندگی میں اپنا لیں کوئی بات آپ کو معلوم ہوئی فوراً اس پر عمل پیرا ہوں اس لیے کہ اسلامی شریعت بتلاتی ہے کہ علم جب تک عمل کے ساتھ نہ جڑے وہ علم آدمی کے حق میں مفید نہیں ہوتا اور علم سے جب تک آدمی فائدہ نہ اٹھائے علم سے جب تک آدمی عمل کو نہ سوارے علم سے جب تک آدمی اپنی عملی زندگی میں ترقی کی راہ پر نہ جائے تو ایسا علم حقیقی معنوں میں مفید علم نہیں ہوتا بھائیو یہ سب سے پہلا مسئلہ ہے کہ خیر کے کاموں میں سبقت کرنے والے بنو اچھے کام آج مجھ کو اور آپ کو کتنے معلوم ہیں میں اگر آپ سے پوچھوں کہ آپ کو کتنی نیکیاں معلوم ہیں آپ ہو سکتا ہے 100 نیکیاں گنائیں
हो सकता है 10 नेकियां गिनाए, हो सकता है 25 नेकियां गिनाए, लेकिन अगर अगला सवाल आप और मैं अपने आप से करें कि हमें ये जो 10, 25 या 100 नेकियां मालूम है, क्या हमने ये 10 की 10 नेकियां अपनाई हैं? हमने अपनी जिंदगी में उनको अपनाया हुआ है? क्या हम अपनी जिंदगी के अंदर नेकी के इन कामों को लपकने वाले हैं? हम आगे बढ़कर इनको अपनी जिंदगी में अपनाने वाले हैं? पता ये चलेगा, मालूमात तो बहुत हैं, लेकिन अमल के मैदान में हम आज भी वहीं खड़े हैं जहां इन बातों की जानकारी हासिल करने से पहले हम खड़े थे। याद रखना, मोमिनों का यह तरीका नहीं, मोमिनों का यह सेवा नहीं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का जो इम्तियाज था वो क्या था आपको पता है? उन सहाबा का मामला ये था, जो सीखते उसे अपनाते, जो जानते उस पर अमल करते। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला बयान करते हैं, और इसी तरह दीगर सहाबा से भी ये असर मरवी है कि सहाबा का तरीका ये था कि कुरान की 10 आयतें सीखते, पढ़ना सीख लेते, और उसके बाद उनको समझ लेते कि इनके अंदर क्या बातें अमल की हैं, उनको जान लेते, और उनको जान लेने के बाद उन पर अमल करते। 10 आयतों को सीखने के बाद उन 10 आयतों पर अमल कर लेते, फिर उसके बाद जाकर नई 10 आयतें वो सीखा करते थे। जब तक उन 10 आयतों पर अमल ना हो जाता, नई 10 आयतें सीखने का शौक वो बाकी अपनी जगह पे, लेकिन वो पहल कभी नहीं करते, इसलिए कि उनको पता था जो सीखा है उस पर अमल करना है, जो सीखा है, जो खैर की बात हमारे सामने आई है उस पर हम और आपको अमल करना है, और इसकी फिक्र करनी है कि हम और आप बाअमल बनते चले जाएं। सुभान अल्लाह, इस्लामी शरीयत ने हम और आपको यह बात सिखलाई बतलाई है कि देखो, जिंदगी में एक बात तुम्हारे अंदर होनी चाहिए, नेकी का काम करने में देर नहीं करनी चाहिए। आज का काम कल पे मत टाल। इरादे सबके बहुत हैं, मेरे भी हैं, आपके भी हैं, सबके हैं, लेकिन हमारे इरादे 6 साल 7 साल 10 साल पुराने हैं, लेकिन हम आज भी खैर के काम में वहीं खड़े हैं जहां 10 साल पहले खड़े थे। ये मोमिनों का शेवा नहीं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही मुस्लिम की रिवायत हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अनु बयान फरमाते, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बादिरू बिल अमाल सालिहा, नेक अमल करने की बात है तो फिर जल्दी किया करो, नेक अमल करने की नीयत है जल्दी किया करो, नेकी करने का इरादा है जल्दी किया करो। आप ये ना सोचो नीयत तो है मेरी, आज नहीं तो कल कर लूंगा, ये मोमिनों का शेवा नहीं। सुभान अल्लाह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी अमली जिंदगी का नमूना देखें। एक दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाते हैं, सलाम फेरने के साथ अचानक उठते हैं, लोगों की गर्दन फलांगते हुए अल्लाह के नबी अपने हुजरे में तशरीफ ले जाते हैं। सहाबा परेशान हैं, सहाबा को ताज्जुब होता है, ये तो अल्लाह के नबी का मामूल नहीं था, ऐसे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन जाया नहीं करते थे, आज कुछ तो बात है। अपनी अपनी तरफ से अंदाजे सहाबा लगा रहे, शायद ये बात होगी, शायद वो बात होगी। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि अल्लाह के नबी वापस तशरीफ लाते हैं, और आने के बाद सहाबा को बैठा हुआ देखकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते हैं, मेरे पास माल आया हुआ था जो अल्लाह की राह में खर्च करना था, सोने का कुछ हिस्सा, थोड़ा सा हिस्सा सोने का घर में बाकी रह गया था, नमाज में मुझे याद आया कि अभी मेरे घर में वो बाकी है जिसे मुझे खर्च कर देना चाहिए, मुझे ये मुनासिब ना लगा, मुझे ये सही ना लगा कि मैं थोड़ी देर भी ऐसी चीज अपने घर में रखूं जिसके खर्च करने का मैंने फैसला कर लिया है, अल्लाह की राह में देने का मैंने इरादा कर लिया, मैं थोड़ी देर भी रखना नहीं चाहता। नमाज के बाद अल्लाह के नबी बैठा करते थे, लेकिन अल्लाह के नबी ने सलाम फेरने के साथ दौड़कर जाकर उस माल को उठा के अल्लाह के नाम में खर्च कर दिया। भाइयों, ये मेरी और आपकी जिंदगी के लिए पहला सबक है, याद रखना कि नेकी करने में जल्दी करो, नेकी करने में जल्दी करो, लपक कर करो, जो मौका मिल गया कर लो। आप और मैं जानते हैं कितनी ऐसी नेकियां हैं जिनके इरादे थे हमारे, हम बहुत कुछ करना चाहते थे, चाहते हैं, लेकिन आज तक जिंदगी में वो मौका नहीं मिला। और अक्सर ऐसा भी हुआ कि जो मौका हाथ आया था वो चला गया। हम कल कर सकते थे, कल इरादा भी था, मौका भी था, और हमारे पास असबाब भी थे। आज इरादा बाकी होगा लेकिन शायद असबाब हमारे पास बाकी नहीं होगी। ये हमारी और आपकी जिंदगी की बहुत बड़ी सच्चाई कि हम नेकी करने में जो सुस्ती करते हैं, जो टालने की हमारी आदत है, ताखीर करने का जो हमारा मामला, ये चीज हमें नेकी के मैदान में बहुत पीछे ढकेल देती है। और ये बात जिंदगी का भी एक उसूल है, याद रखना,
ये सिर्फ नेकी के कामों की बात नहीं है, आपकी अपनी प्रैक्टिकल लाइफ, आपकी अपनी रोजमर्रा की जो जिंदगी होती है, अगर आप जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं उसके लिए ज़ाबिता हमेशा याद रखना, जो काम आप करने का इरादा कर रहे हैं जब मौका मिले फौरन किया करो, जब मौका मिले फौरन किया करो। आप समझते हैं ताकत भी है, पैसा भी है, सहूलत भी है, इरादा भी है, नीयत भी है, अब नहीं तो शाम करूंगा, शाम नहीं तो सुबह करूंगा, आज नहीं तो कल करूंगा, नतीजा क्या होता है? दसियों अमल ऐसे होते हैं जो हमारे इरादे में होते लेकिन हमारे अमल में कभी नहीं आ पाते, हमारे अमल में कभी नहीं आते। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हुक्म दिया, बादिरु बिल अमाल सालिहा, नेक अमल करने के मामले में जल्दी करो, नेकी करने का मौका हाथ आता है तो जल्दी करो, देर ना करो। क्यों? अल्लाह के नबी ने कहा, सतकूनु फितनुन कक़ताइल लैलिल मुज़लिम, आज मौका है कर लो, बहुत जल्द वो वक्त भी आएगा कि ऐसे फितने आएंगे जो रात के अंधेरों के मानिंद होंगे, जिसमें खैर और शर की तमीज नहीं रहेगी, वो उजाला, वो सहूलतें नहीं रहेंगी जो अमल करने के लिए आज मयसर हैं, कल तो ये सूरत हाल होगी, फितनों की ऐसी भरमार होगी, तुम्हें अपना ईमान बचाने के लिए फिक्र करनी पड़ेगी, ज्यादा अमल करने के बारे में तुम्हें सोचने का मौका नहीं मिलेगा, ऐसा भी वक्त आएगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि आदमी अपने दीन को दुनिया के इवज बेच देगा, ऐसे फितने भी आएंगे, कब? जब आदमी नेकियां करने में पीछे रहने लगे, आदमी नेकियां करने का मौका हाथ में आने के बाद भी नेकी ना करे, टालमटोल से काम ले, ताखीर से काम ले, पीछे ढकेलता रहे, वो वक्त भी आएगा कि आदमी ऐसे दीन के मामले में पीछे होते होते फिर दीन को इतना सस्ता बना लेगा कि अपने दीन को दुनिया के बदले में बेचने के लिए भी राजी हो जाएगा। ये पहला सबक है जो इस आयत ने हम और आपको सिखाया है कि नेकी करने में जल्दी करो, सबकत करो, ताखीर मत करो, टालमटोल से काम मत लो, और ये ना कहो कि मैं कर सकता हूं। आपको पता है हजरत काब इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु का वाकिया आपने बारहा सुना है। हजरत काब इब्ने मालिक कहते हैं, मैं जंगे तबूक के मौके पर जितना मालदार था उतना उससे पहले कभी नहीं था, सवारियां भी थी, मैं भी तैयार था, कोई रुकावट नहीं थी, लेकिन हुआ क्या? अंजामे कार आपको मालूम है, जंगे तबूक में हर मुसलमान पर निकलना फर्ज था। हजरत काब इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु निकल नहीं सके, नेकी के इस मामले में पीछे रह गए, यहां तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगे तबूक से वापस लौट कर आए तो बतौर सजा के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन मुसलमानों का, हजरत काब इब्ने मालिक, हिलाल इब्ने उमैया, मुरारा बिन रबी, इन तीन सहाबा का अल्लाह के नबी ने सोशल बायकॉट किया। आप हजरत काब इब्ने मालिक की इस पूरे वाकिए को पढ़कर देखें, वो बार बार बताते हैं, वो बार बार समझाते हैं कि उस दिन जंगे तबूक से पीछे रह जाने और इतने बड़े सोशल बायकॉट का सामना करने वाली सजा को झेलने के पीछे अगर कोई सबब था, मेरी एक ही गलती थी, मैं यही कहता था सवारी बड़ी मजबूत है मेरे पास, लश्कर तो अपनी रफ्तार से चलेगा, मैं तेज रफ्तारी से जाके लश्कर में शामिल हो जाऊंगा, सुबह को इरादा करता फिर सोचता सवारी बड़ी मजबूत है, शाम तक भी निकलूं तो पहुंच जाऊंगा, शाम को सोचता कोई बात नहीं, अल्लाह के नबी अगर पहुंचे होंगे अभी उनके निकलने से पहले मैं उनके पास पहुंच जाऊंगा। हजरत काब इब्ने मालिक अपनी पूरे इस वाकिए का खुलासा समझाते हैं, एक ही गलती मुझसे हुई थी, ईमान कमजोर नहीं था, मुनाफकत नहीं थी, जंग से डर नहीं था, शौक कम नहीं था जिहाद में शरीक होने का, सब कुछ था, नेकी का इरादा, नेकी का जज्बा, नेकी के असबाब सब कुछ थे, लेकिन इसके बावजूद पीछे रह गए और अल्लाह के नबी की तरफ से सजा के मुस्तहिक करार दिए गए। सबब क्या था? यही सबब कि नेकी करने का मौका जब हाथ में था उसको टाल मटोल के जरिए गंवा दिया, और नतीजा क्या हुआ? उस जंग में शरीक होकर अपने गुनाहों की मगफिरत का परवाना पाते, लेकिन हाथ से मौका गवा देने के बाद समाज की नजर में बदनाम हुए, सारा समाज उनका बायकॉट कर रहा है। नबी अलैहि सलातो वस्सलाम उनको समझा, उनको उनके खिलाफ ऐसी कार्रवाई करते कि खुद उनकी अपनी बीवी को भी कहते छोड़कर अलग हो जाओ। इतनी बड़ी सजा, सबब क्या है? एक ही वजह, वह है आज का काम कल पे टालना,
अब की बात कल करने की बात करना और नेकियों में पीछे रहना, सबकत ना करना, यह पहली गलती है जो हमारी जिंदगी के अंदर है। और आज हम और आप जानते हैं हमारे साथ ये मामला बहुत होता है, हुआ है, और अल्लाह ना करे आइंदा भी होगा अगर हम अपनी इसलाह ना करें कि नेकी का मौका हमारे हाथ आए और हम टाल मटोल से काम लेते रहें। इरादे में तो हम बड़े नेकियों के पहाड़ लिए हुए हैं, अमल के खजाने में, अमल की झोली में कोई बड़ी नेकी हमारे पास नहीं रह जाती। वजह क्या है? इरादे जितने बुलंद हैं, अमल उतना ज्यादा अहम नहीं है, उतना ज्यादा अजीम नहीं रह गया। भाइयों, ये पहली बात है जो इस आयत से मुझको और आपको मिलती है। अल्लाह ने फरमाया उलाइका युसारिउना फिल खैरात, ये लोग नेकियों में जल्दी करने वाले होते हैं, मोमिनों की ये सिफत हुआ करती है। दूसरी बात जो इस आयत में हम और आपको मिलती है वो ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा की जो तरबियत की थी, उस तरबियत ने हम और आपको यह पैगाम दिया जो इस आयत में अल्लाह ने बयान किया, वो ये कि ये लोग नेकी सिर्फ करते नहीं हैं, नेकी में मुकाबला किया करते हैं, आपस में सबकत ले जाने की कोशिश करते हैं। वहुम लहा साबिकून, ये लोग सबकत करने वाले होते हैं। मुफस्सिरीन किराम में से बाज मुफस्सिरीन ने इसके दो माने बयान किए। बाज अहले इल्म ने लिखा कि ये सबकत कर ले जाने का मतलब यह है कि बनी इसराइल की तरह मामला में अमल करने में नबी उनको अमल की दावत दें, दीन की दावत देने वाला उनको दीन की तरफ बुलाएं, और वो लोग अपने ठाट से अपनी मर्जी से चलने वाले बने, हाथी की चाल चलने की बात करें। ये तरीका पिछली उम्मतों का था। अल्लाह ने इस आयत में यह बताया है कि उम्मत मुहम्मदिया के मोमिनों की यह सिफत है कि ये पिछली उम्मतों की तरह सुनकर भी मस्त चाल चलने वाले नहीं हुआ करते। इस उम्मत की खसूसियत यह है कि नेकी का हुक्म सुनते ही ये लपकने वाले होते हैं, इस तरह पिछली उम्मतों में के मुकाबले में सबकत ले जाने वाले होते हैं। यानी नेकी के काम की तरफ लपकने के मामले में अगर इस उम्मत के मोमिनों के मिजाज की और बनी इसराइल के मोमिनों के मिजाज का दोनों का मुवाजना किया जाए, उम्मत मुहम्मदिया के मोमिनों की यह पहचान है, यह शनाख्त है कि वह नेकी के काम की तरफ लपकते हैं पूरी फुर्ती के साथ, पूरी तेजी के साथ। वह मस्त चाल चलने वाले नहीं होते जो बनी इसराइल का तरीका था। यह बनी इसराइल का शेवा था। हजरत मूसा उन्हें दावत देते थे, बनी इसराइल के दीगर अंबिया उनको बुलाया करते थे, बनी इसराइल मानते थे नेकी का काम है, लेकिन अपनी सहूलत से अमल करने की बात करते, अपने मिजाज से अमल करने की बात करते, अपने अपने अंदाज से अमल करने की बात करते। अहले इल्म में से बाज ने लिखा ये इस उम्मत की पहचान है कि नेकियों में इनके पास मस्त चाल चलने वाला मिजाज नहीं होता, वो लपकने वाले हुआ करते हैं। और वहीं दीगर अहले इल्म ने इस आयत की तफसीर में लिखा कि इसका मतलब ये होता है कि ये लोग आपस में एक दूसरे पे सबकत ले जाने वाले होते हैं। भाइयों, बड़ी ही वह अहम बात आज आप लोग याद रखना। देखो, आदमी अगर सिर्फ अपनी चाल चलता रहे ना तो आदमी एक मसाफत तय करता है, लेकिन किसी के साथ मुकाबले की अगर ठान ले वो मसाफत दुगनी भी हो सकती है, तिगनी भी हो सकती है, कई गुना बढ़ सकती है। इस्लाम हम और आपको एक बड़ा अहम सबक सिखाता है कि देखो, तुम्हारी जिंदगी की कमाई तुम्हारी नेकियां हैं। जो इस दुनिया में तुम कमाते हो तुम्हारी नेकियों का की दौलत है जो तुम कमाते हो। अब यह दौलत ज्यादा कमाना है तो उसका एक हुनर, एक तरीका यह कि समाज के जो नेक लोग होते हैं उनसे अपना मुकाबला रखो हमेशा। समाज में जो अच्छे लोग होते हैं, इबादात में जो अच्छे हैं उनसे इबादात में मुकाबला करो, मुआमलात में जो अच्छे हैं उनसे मुआमलात में मुकाबला करो, जो अखलाक में अच्छे हैं उनसे अखलाक में मुकाबला किया करो, जो लोग लोगों के साथ हुस्न सुलूक में अच्छे हैं हुस्न सुलूक में उनसे मुकाबला करो। इसलिए कि तुम उनसे नेकी में मुकाबला करोगे, लेकिन तुम्हारा यह मुकाबला नेकियों के ग्राफ को बहुत ऊंचा उठाकर ले जाएगा। हमेशा एक बात याद रखो, मोमिन कभी भी दीन के मामले में अपने से नीचे लोगों को नहीं देखता। हमारी गलती क्या है पता है? आज मैं अगर फर्ज नमाजों को का पाबंद हूं, मैं फर्ज नमाजों का पाबंद हूं तो दूसरे नंबर पर मैं सुन्नतों का छोड़ने वाला हूं। अब देखने के दो नजरिए हैं, मैं अगर मुझसे बेहतर इंसान को देखूंगा, सुन्नतों के पाबंद इंसान को देखूंगा, शर्मिंदगी महसूस होगी, अमल का जज्बा पैदा होगा, मुझे अपनी फर्ज काफी नहीं लगेगी, मैं सुन्नतों को और पढ़ने की बात करूंगा। लेकिन अगर मैं फराइज का पाबंद सुन्नतों का छोड़ने वाला बेनमाजी इंसान को देखूं तो अपने आप को बहुत कुछ समझूंगा। आज हमारे समाज की एक बहुत बड़ी सच्चाई क्या है मालूम आपको?
हमारा और आपका मामला यह है कि ना कार्य और ना हर लोगों से हम मुआजना करते हैं और अपनी जगह पे मस्त हैं कि हमने बहुत कुछ किया है, कर रहे हैं और नेकियां हमारी जिंदगी में बहुत हैं, जबकि मुकाबला करने का तरीका क्या है? समाज के जो सबसे बेहतर लोग होते हैं, मुआशरे के सबसे बेहतर लोग होते हैं, उनसे मुआजना करो। और बसा औकात ऐसा भी होता है कुछ नेकियां ऐसी होती हैं कि किसी किसी खानदान, कबीले, बस्ती, मोहल्ले में वो नेकी के करने वाले नहीं होते, तो आप मुकाबला बस्ती के बाहर वालों से करो। लेकिन आपका मेयार ये होना चाहिए कि नेकियों के मामले में आप मुकाबला करें, मुसाबका करें। कैसे? देखो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत का असर क्या हुआ आपको पता है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत का यह फायदा हुआ कि हजरत उमर अल्लाह के नबी की जबानी ये खुशखबरियां सुनते थे कि अगर मेरे बाद नबूवत होती तो वो उमर नबी हुआ करते। उमर ये खुशखबरी अल्लाह के नबी की जबानी सुनते थे कि उमर फिल जन्नत, उमर जन्नती है, अल्लाह के नबी की जबानी सुनते थे। दसियों मरतबा अल्लाह के नबी की जबानी जन्नत की बशारत सुनी है। अल्लाह के नबी की जबानी हजरत उमर ने बशारत सुनी है कि ए उमर, जिस गली तुम दाखिल हो जाते हो शैतान दूसरी गली से चला जाता है। इतनी खुशखबरियां सुनने के बाद भी उमर कौन है आपको पता है? हजरत उमर को हमेशा इसका अफसोस होता था कि अबू बकर ही पहला नंबर क्यों लाते, मैं उनसे पहले क्यों नहीं आ सकता। वो उमर हैं जिनकी फजीलतें इतनी कि एक फजीलत भी अगर आदमी देख ले तो मुतमईन होकर बैठ जाए। अल्लाह के नबी कहते हैं उमर जन्नत में, तब तो कामयाब हो गए। लेकिन उमर उमर है, ये ईमान वाले की पहचान है। उसे जो नेकी हासिल है उस पर वो मुतमईन नहीं होता, वो समाज के अपने से बेहतर आदमी से मुकाबला करता है। हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला कहते हैं हमेशा मैं कोशिश करता था कि अबू बकर पे सबकत ले जाऊंगा, क्यों अबू बकर ही पहले आए। जंगे तबूक के मौके पे आपको पता है हजरत उमर ने क्या किया? अल्लाह के नबी ने ऐलान किया जो अल्लाह की राह में दे सकता है दे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस ऐलान के फौरी बाद सारे लोग लेकर आए, उमर अपना आधा घर समेट कर ले आए और अपने मन ही मन में सोच कर आ रहे कि आज तो मैं सबकत ले गया, आज तो अबू बकर को मैंने पीछे छोड़ दिया। लेकिन हुआ क्या? अल्लाह तबारक व तआला, अबू बकर भी तो उसी जज्बे वाले हैं, अबू बकर भी तो नेकी में सबकत करने वाले हैं, अबू बकर भी तो नेकी में मुकाबला करने वाले हैं। अबू बकर ने यह देखा कि मुझे भी सबकत करनी है, तो अबू बकर ने अपने तौर पर अपने पूरे घर को साफ करके लाके अल्लाह के नबी के सामने रख दिया। हजरत उमर ने उस दिन कहा कि आज मुझे पता चल गया कि अबू बकर से आगे मैं नहीं निकल सकता, मैं उनसे मुकाबला नहीं कर सकता। भाइयों, ईमान ये है कि समाज के बेहतर लोगों से मुकाबला करो। हमारा अजीब मामला, आप वाज करें, नसीहत करें, समझाएं, बात करें, आदमी कहता है ठीक है कमजोरियां, लेकिन फलां के जैसा तो नहीं हूं मैं, किसी के तरह शराबी नहीं हूं, कबाबी नहीं हूं, मैं बदकार नहीं हूं, मैं चोर नहीं हूं, मैं उचक्का नहीं, मैं जालिम नहीं, मैं फलां नहीं। सवाल यह नहीं कि तुम फलां नहीं हो, सवाल यह है कि जो समाज में जो ऊंची मिसालें या सीरत में इतनी मिसालें, अल्लाह के नबी के सहाबा में इतनी आला मिसालें, उनसे मुआजना करके देखो कि आज हमारी हैसियत हम कहां खड़े। आप यकीन करें आज हम में का मुत्तकी से मुत्तकी इंसान भी अगर सहाबा की सीरतें पढ़ेगा शर्म से सर हमारा झुक जाएगा। हम क्या है, हमारी इबादत क्या, हमारी नेकियां क्या, मसला क्या है? याद रखना, लोग कहते हैं आसमान को निशाना बनाना चाहिए। आप आसमान पर तीर चला ना सके तो कम से कम क्या होगा, आसमान के लालच में बहुत ऊंचा तो कम से कम मार सकते हैं। जिंदगी में हमेशा याद रखना, इस आयत का दूसरा पैगाम यह है कि नेकियों में मुकाबला किया करो। आप देख लो आज हमारी जिंदगी में मुकाबला नेकियों में है कि नहीं, आप देख लो। और तीसरा जो पैगाम है जो ज्यादा अहम है वो ये कि इस आयत का यह भी पैगाम है कि दुनिया वाले मुकाबले कई मामलात में करते हैं, मोमिनों का मामला यह होता है कि वो मुकाबला नेकियों के मैदान में करते हैं। दुनिया वालों के पास मुकाबले के कई मैदान हैं, कोई ताकत का मुकाबला कर रहा है, कोई अपनी जो है इख्तदार का मुकाबला कर रहा है, कोई आदमी अपनी दौलत में मुकाबला कर रहा है, कोई अपनी शोहरत में मुकाबला कर रहा है, कोई अपनी खूबसूरती का मुकाबला कर रहा है, कोई आदमी अपनी मालूमात, अपनी जहानत का मुकाबला, अलग अलग मुकाबले। मोमिन का मुकाबले का मैदान क्या है? का मोमिन मुकाबला करता है नेकियों में, मुकाबला करता है खैर के कामों में, ये लोग मुकाबला करने वाले हुआ करते हैं। भाइयों, आज हमारी जिंदगी की एक बहुत बड़ी सच्चाई है, हम दुनिया में मुकाबला करने वाले हैं, दीन के मुकाबले मामले में आपस में मुकाबला हमारे दरमियान तकरीबन ना के बराबर है या नहीं है। सुभान अल्लाह, हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे, मन नाफसका फिद्दीन फनाफिसो, अगर दीन के मामले में तुमसे कोई मुकाबला करता है मुकाबला करो उसके साथ,
तुम एक नेकी करो मैं दो करूंगा, तुम एक अच्छा काम करो मैं दस करूंगा, तुम अगर एक अच्छा ही करते हो मैं उससे बड़ी नेकी करूंगा। मुकाबला करो दीन के मुकाबले में। वमन नफसका फिद्दुनिया फअल्किहा फी नहरी, अगर कोई दुनिया के किसी मामले में मुकाबला करना चाहता है उठा के उसी के गले पे डाल दो, जाओ तेरी दुनिया तू ही ले जा, मुझे बड़ा नहीं बनना है इसमें, तेरी दुनिया में मुझे बड़ा नहीं बनना है, मेरे दीन में मुझे बड़ा बनना है। मन नाफसक फी दुनिया फनाफिस हो, जो आदमी तेरे दीन में मुकाबला करे तो उससे मुकाबला कर, और जो तेरे दीन में मुकाबला करे उससे मुकाबला कर, और जो तेरी दुनिया में मुकाबला कर तो दुनिया ही उसके हवाले कर दे, जा तू जीले कि मेरा यह मैदान नहीं है, ये मेरा मैदान नहीं, दुनिया मेरी खेती है, मेरी कामयाबी का मेयार नहीं है, दुनिया मेरी खेती है, ये मेरी सरबुलंदी की अलामत नहीं है, मेरी सरबुलंदी मेरा दीन है, ये हमारी और आपकी जिंदगी में होना चाहिए। मुनाफसत और मुकाबला हमारी जिंदगी में कहां होना चाहिए, दीन के मामले में करो, खैर के काम में करो, नेकी के काम में करो, और ऐसा मुकाबला करो जिसे हेल्थी कॉम्पिटिशन कहते हैं, सेहतमंद मुकाबला कहते हैं, कि तुमको देखकर मैं नेकी करूं, मैं मुझे देखकर तुम नेकी करो, हम दोनों को देखकर समाज में नेकी करने वाले बड़े और हम सबको देखकर समाज में बुराई करने वाले शर्मिंदा हो। आज हमारी जिंदगी इसी किस्म की चीजों से खाली है, आज हमारी जिंदगी इसी किस्म की नेकियों से खाली है। भाइयों मैं ये बात आपके सामने रखना चाहता हूं, कुरान मजीद की एक आयत जिंदगी में याद रखना, अल्लाह ताला ने सूरह असर जो आप सबको याद है, वल असर इन्नल इंसाना लफी खुसर, इस आयत में अल्लाह ने जो बात कही है अपनी गिरह में बांध लेना, अल्लाह ने कहा कसम है जमाने की, अहले इल्म ने लिखा, अल्लाह ने पूरे जमाने को गवाह बनाया है कि जो बात अल्लाह बता रहा है उसका गवाह खुद जमाना है, दुनिया ने यह सच्चाई देखी है। इन्नल इंसाना लफी खुसर, सारे इंसान खसारे में, सबके सब घाटे में, मैं भी घाटे में, आप भी घाटे में, बड़ा भी घाटे में, छोटा भी घाटे में, मालदार भी घाटे में, फकीर भी घाटे में, पढ़ा लिखा भी घाटे में, अनपढ़ भी घाटे में, समझदार भी, भोला भाला भी, सब घाटे में है। निकलना चाहते हो इस घाटे से, नुकसान भरी जिंदगी से बाहर आना चाहते हो, चार काम तुम्हें जिंदगी में करने पड़ेंगे, और इन चार कामों में अपने आप को संवारना पड़ेगा, निखारना पड़ेगा। इल्लल्लज़ीना आमनू, सबसे पहले ईमान को दुरुस्त करो, वामिलु सालिहात, अपने अमल को नेक बनाओ, नेक अमल करो, वतवासो बिल हक, हक बात सच बात दुनिया वालों को बताओ, तौहीद सिखाओ, सुन्नत सिखाओ, लोगों को खैर की बात सिखाओ। और ये सब करने के मामले में अगर मुश्किलात पेश आती हैं, अगर इसमें मसाइब का सामना करना पड़ता है, वतवासो बिस सब्र, एक दूसरे को सब्र की वसीयत करो, जमे रहो। ये चार काम हैं आपकी जिंदगी में, ये चार काम हैं, चार कामों को अहमियत हासिल है। नुकसान उठाने वाले इंसानों में से आप और मैं बाहर हैं, अगर ये नहीं है सारी दुनिया है तो हम दुनिया में कामयाब होकर भी नाकाम हैं। देख लो अपनी जिंदगी, सुबह शाम अपनी देख लो कि ईमान हमारा कहां है, अमल सालेह में हम किस मुकाम पे खड़े हैं, हक बात दुनिया वालों को बताने के मामले में हमारी कोशिशें क्या हैं, आज हम दुनिया वालों को सच्चाई बताने पे कितनी मेहनत कर रहे हैं। तौहीद समझाना ये गैर मुस्लिम को, तौहीद समझाना एक मुशरिक मुसलमान को, तौहीद समझाना एक भटके हुए इंसान को, एक आदमी को नेकी की तालीम देना, अच्छाई की तरफ बुलाना, आज हम कहां खड़े इस मैदान में। वह तवासो भी सब्र, और इन सारे मैदानों में जो मुश्किलात आती हैं उनके मामले में हम एक दूसरे के मुआविन और मददगार कितने हैं। यकीन मानो मेरे भाइयों, मेयार ये है, मेयार ये है, इस पर अपने आप को परखने की कोशिश करो। भाइयों मैं ज्यादा कुछ नहीं कहना चाहता, बुनियादी पैगाम यह तीसरा आपको देना चाहता हूं कि मुकाबला दुनिया के हर मैदान में करते हैं, ये मुकाबले कहीं नाजायज हैं तो कहीं जायज हैं, लेकिन सिर्फ मुबाह हैं, लेकिन मुकाबला जो अल्लाह को पसंद है, जो असल कामयाबी का मेयार है, वो नेकियों के मामले में मुकाबला, वहुम लहा साबिकून, इसमें सबकत कर जाने वाले जो लोग होते हैं ये असल में अल्लाह ताला के मोमिन बंदे हुआ करते हैं। भाइयों ये जो पैगाम मुझे आपको देना, इसका एक खास पस मंजर ये भी है कि अभी माह रमजान आने वाला है, अल्लाह के फजल करम से हफ्ता 10 दिन के अंदर हम और आपके सामने नेकियों का इतना बड़ा मौसम आने वाला है। अब ये मौका है कि हम इन तीन सिफात को इस महीने में कैसे अपने अंदर पैदा करते हैं। क्या हम रमजान की हर नेकी की तरफ लपक कर जाएंगे? क्या हम और आप रमजान की नेकियों के मुकाबले में आपस में मुकाबला करेंगे?
क्या वाकई मानों में हम समझेंगे कि दुनिया जहां के सारे जो मुकाबले साल भर जो चलते रहते हैं, कभी दौलत का, कभी इख्तदार का, कभी शानो शौकत का, कभी ओहदे और मनसब का, कभी किसी और चीज का, कभी अपनी ताकत का, जो आप मुकाबले दुनिया में देखते हैं, इन सब से आगे बढ़कर इस माह रमजान की नेकियों में मुकाबला करते हो कि नहीं, ये अल्लाह तबारक व तआला हम और आपसे देखना चाहता है। कामिल मोमिन हम और आप हैं तो फिर यह सिफत हमारी होनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमारे बारे में कहे उलाइका युसारिउना फिल खैराति वहुम लहा साबिकून, ये वो बंदे हैं जो नेकियों की तरफ जल्दी करते हैं, लपकते हैं और इनमें सबकत कर ले जाने वाले हैं। भाइयों, जिंदगी बड़ी बेवफा है, जिंदगी बड़ी बेवफा है, कब दगा दे जाएगी कोई भरोसा नहीं। और अब तो कोरोना की ये महामारी के अंदर तो आप तो देख ही रहे हैं कि लोग वैसे खत्म हो रहे हैं जैसे सूखे पेड़ के पत्ते हों, बगैर किसी इसके गिरते चले जा रहे हैं, किसी का कोई भरोसा नहीं। लेकिन मैं आपको बताऊं, जो आदमी इन सिफात को अपनी जिंदगी में अपना लेता है वो इंसान अचानक आने वाली मौत में भी कामयाब इंसान हुआ करता है। मैं आपको बताऊं, बड़े वाकियात हैं, लेकिन अभी पिछले रमजान का एक वाकिया बताता हूं। एक नौजवान का वाकिया मेरी निगाहों के सामने, आपकी बस्ती का नहीं, बाहर का है, लेकिन यह है कि एक नौजवान का वाकिया, 34 साल नौजवान, कोई बीमारी नहीं, कोई तकलीफ नहीं, ना कोई किसी किस्म का पुराना मरज, ना नया मरज, ना कोई खतरनाक मरज, एकदम सेहतमंद 34 साल नौजवान, सारी जिंदगी इल्म से दूर रहा। अल्लाह के बंदे को अल्लाह ताला ने कैसी तौफीक दी, रमजान का महीना आया, कुरान मजीद पढ़ना सीख रहा था, उस रमजान में, गुज़्त रमजान में उसने पहली मर्तबा अपनी जिंदगी में, हालांकि कुरान बहुत धीरे पढ़ना आता है, लेकिन मेहनत करके उसने पूरा कुरान मुकम्मल किया और अपने खास दोस्तों में उसने कहा, यह मेरी जिंदगी का सबसे बेहतर रमजान गुजरा है कि मैंने अपनी जिंदगी में पहली मर्तबा कुरान मजीद मुकम्मल पढ़ा है। यह वो कहता है और उसके चंद दिनों बाद अचानक कोरोना का मरज लाहिक होता है और 3 से 4 दिन के अंदर यह दुनिया छोड़कर वह चला भी जाता है। भाइयों, आपके सामने भी मौका है, जिंदगी कब दगा दे जाए पता नहीं, बड़ी बेवफा है ये दुनिया, ये दुनिया बड़ी बेवफा, ये जिंदगी बड़ी बेवफा, ये बेवफाई करेगी, हर किसी के साथ करेगी। कबल इसके कि ये आपके साथ बेवफाई करे, आप इस दुनिया से जितना कुछ खींच सकते हैं, कमा सकते हैं, कमा लो। और ये जो मौसम रमजान का आ रहा है, इस माह रमजान को गैर मामूली अहमियत देकर नेकियों के मामले में सबकत ले जाने वाले बनो। मुझे ज्यादा कुछ नहीं कहना, यही पैगाम देना है, ये 3 बातें याद रखो और अपना मुहासबा करो, देखो कि हम कहां खड़े, हम कहां खड़े, हमारी जिंदगी के मामलात और मामूलात हमें क्या बताते हैं, कहां कुरान की बयान करदा ये औसाफ और कहां हमारी और आपकी सुबह शाम, दोनों में कितना फर्क है। इस फर्क को मिटाकर इन सिफात को अपने अंदर पैदा करने वाले बने। अल्लाह से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को और जो खवातीन सुनेंगी उन सबको अल्लाह तबारक व तआला इन बातों को समझ कर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला मुझको और आपको कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने वाला मुसलमान बनाए। जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।